स्वामी जी, अब मौसम तेजी से बदल रहा है, मौसम ठंडा हो रहा है, टेम्परेचर गिरने के साथ स्मॉग का डर लोगों को सता रहा है। सर्दी, खांसी, जुकाम, चेस्ट कंजेशन, गले में दर्द, मतलब बहुत तरह की परेशानियों का लोगों को सामना करना पड़ेगा जैसे ही मौसम और थोड़ा सा ठंडा होगा। तो आज सबसे पहले योग का एक पावर पैक्ड अभ्यास करवा दीजिए। पूजा यहाँ तैयार है मैट पर, और ताकि सर्दी दूर भाग जाए, और सर्दियों में भी अगर थोड़ी बहुत कहीं सर्दी है तो गर्मी का एहसास आ जाए। पूजा भी लंबी साधना के बाद लौटी है जी, बहुत बहुत आशीर्वाद बहन आपको। तो ये पावर योगा का सेशन है जो हम 2 ही मिनट में करवा देते हैं। योगिक जोगिंग के अभ्यास, सूर्य नमस्कार के अभ्यास, दंड बैठक के अभ्यास। इसमें लंबे लंबे श्वास भी होते हैं, लेते भी हैं, छोड़ते भी हैं। और जब लंबे लंबे श्वासों के साथ ऐसे ऐसे अभ्यास करते हैं, जब पूरे कर सके अच्छी बात है, पूरा कर ले, और जो पूरा ना कर सके तो आधा ही कर ले। इतना तो सभी कर सकते हैं, फिर ये भी हो जाए तो और अच्छी बात है। ऐसे ऐसे अब मेरे साथ तो यहाँ जवान जवान बच्चे हैं, यहाँ पर भी पूजा की तरह जो है कुंदन जी, अरविंद जी, हमारे जब कार्यक्रम शुरू हुआ और जब आप मुझे नजर आए स्वामी जी पहली दफा भी आज, तो ऐसा लगा किसी नाटक के मंचन के लिए आपने तैयारी कर रखी है। ये दुनिया एक नाटक ही है। तो इस नाटक को ठीक से निभाने के लिए हमारे गुरुजी कहा करते थे, नाटक करो तो ऐसा कि तुम रियली इसको जी रहे हो। जब लोग एक्टिंग करते हैं ना, भगवान राम की, कृष्ण की, शिव की, महारानी लक्ष्मीबाई की, वीर सावरकर की, भगत सिंह की, तो ऐसा लगना चाहिए कि हम उस चरित्र को जी रहे। नाटक करो तो ऐसा कि उसको जी रहे हो, और जिंदगी ऐसे जियो कि तुम नाटक कर रहे हो। तो हमारे पूज्य गुरु शरण जी महाराज जी तो हर बात को ही कहते, भाई ये तो नाटक है, करना ही पड़ेगा। तो जीवन एक नाट्य मंच है, और उसको जैसे मेरे साथ यहाँ सायली जी से लेकर के यहाँ पर सब भाई मेरे साथ कर रहे हैं, और पूरे करोड़ों भाई बहन हमारे साथ जुड़ जाते हैं। और ये जो पावर योगा का सेशन बताया ना आपको, इसको रोज करते हैं ऐसे और फिर ऐसे। तो ये 12 अभ्यास योगिक जोगिंग के, 12 अभ्यास सूर्य नमस्कार के, और दंड बैठक भी अभी मैं करवा देता हूँ। ऐसे थोड़ा फास्ट हो गया है, और ये तो हमारे औजार तंत्र भी गिरने लग गए, कोई बात नहीं। फिर ऐसे और फिर इसके बाद सूर्य नमस्कार भी सामान्य गति से कर ले, मध्यम या तीव्र गति से कर ले। प्रणाम आसन, ऊर्ध्वस्थासन, पादहस्तासन, दक्षिणासन, संचालनासन, पर्वतासन, साष्टांगासन, भुजंगासन, पर्वतासन, वामाश्व संचालनासन, पादहस्तासन, ऊर्ध्वस्थासन, ऐसे प्रणाम आसन। तो ये तो पावर योगा का सेशन हो गया जो ऐसे कर लेंगे। देखो स्वामी जी, आप पावर योगा करवाइए, लगती है, लेकिन मैं बीच में कुछ चीजें और आपके हवाले करता हूँ। एक बहन मेरे से मिली, बोले स्वामी जी मेरे को मई जून में भी रजाई ओढ़नी पड़ती है, कंबल ओढ़ना पड़ता है, और हमको दिसंबर जनवरी में भी रजाई की और स्वेटर की जरूरत नहीं पड़ती। जी मेरे भाई उस स्वामी, मैं कह रहा था कि आप ये पावर योगा अभ्यास करवाते रहिए, बीमारी लगती है हमें। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।